أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين یہ قرآن مجید کا دوسرا پارہ ہے اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 194 اور 195 ہے۔ اس سے پہلے کی آیات میں ہم سب جانتے ہیں کہ ذکر آیا تھا اس چیز کا کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے بنیت عمرہ گئے تھے اور مشرکین مکہ نے عمرہ کرنے نہیں دیا تھا اور صلح حدیبیہ کے مقام پر آپ کا پڑاؤ تھا، ٹھہراؤ تھا، اور وہیں سے آپ واپس بھی ہوئے تھے۔ اس سال آپس میں ایک معاہدہ ہوا اور یہ طے ہوا تھا کہ اگلے سال محمد اپنے ساتھیوں کے ساتھ یعنی صحابہ کرام کے ساتھ واپس آئیں گے عمرہ کرنے کے لیے اور مکے میں 3 دن ٹھہریں گے۔ جتنی بھی عمرے کے متعلق چیزیں ہیں وہ ادا کریں گے اور واپس جائیں گے۔ یہ صلح حدیبیہ کے صلح نامے میں اور اس دستاویز میں تحریر کیا گیا تھا کہ جس پر تمام شرائط لکھی گئی تھی۔ اب جب اگلے سال ذی قعد کا مہینہ آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے ساتھ دوبارہ عمرے کی نیت سے سفر شروع کیا۔ تو ابھی سفر شروع نہیں ہوا تھا کہ 2 الجھنیں اور 2 اشکالات صحابہ کے ذہن میں تھے۔ ایک تو یہ تھا کہ مشرکین خصوصاً وہ جو مکے کے رہنے والے تھے ان کے کسی وعدے اور عہد کا کوئی بھروسہ نہیں، کیونکہ اس سے پہلے انہوں نے بے شمار وعدہ خلافیاں کی تھیں۔ تو اب جو صلح حدیبیہ کا صلح نامہ ہے، صحابہ کے ذہن میں الجھن اور اشکال یہ تھا کہ ہم کیسے اس پر بھروسہ کریں، ہم عمرے کے لیے جائیں اور وہ حملہ کر دیں، وہ ہمیں نقصان پہنچائیں تو ہم کیا کریں گے۔ پہلا اشکال تو یہ تھا جس کا جواب پچھلی آیات میں اور سابقہ درس میں ہمارے سامنے آیا کہ اجازت دی گئی وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا، اگر تم پر حملہ ہو تم سے وہ جنگ کریں تو اجازت ہے، وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، اگر وہ شروعات کریں تو تمہیں اپنے دفاع میں، اپنے ڈیفنس میں جوابی کارروائی کی مکمل اجازت دی جاتی۔ پہلا اشکال تو دور ہو گیا کہ اب لڑنے کی اجازت ہے۔ لیکن جو آج کی آیات ہیں، دوسرا جو اشکال اور الجھن صحابہ کی تھی اس کا جواب اس میں دیا گیا۔ وہ اشکال اور الجھن یہ تھی کہ چلو ٹھیک ہے، جنگ کرنے کی، لڑنے کی اجازت ہے، حرم میں اجازت دی گئی اس وقت کہ جب حملہ ہو تو اپنے دفاع میں لڑنے کی اجازت ہے، لیکن اسلام میں بھی اور اسلام کے آنے سے پہلے زمانے جاہلیت میں بھی 4 مہینے اشہر حرم کہلاتے ہیں، یعنی 4 مہینے قابل احترام ہیں، اس میں نہ جنگ ہوتی تھی، ان کا احترام مشرکین مکہ بھی کرتے تھے اور اسلام کے آنے کے بعد بھی یہ جاری رہا۔
उसमें 3 महीने तो लगातार आते हैं, ज़ीक़ात, ज़िलहिज और आपका मुहर्रम, और 4th महीना आता है रजबुल मुरज्जब का। अब जिस महीने में अल्लाह के नबी सहाबा के साथ उम्रे के लिए निकले, ज़ीक़ात का महीना, इजाज़त लड़ने की मिल गई है, मगर सहाबा के दिल में इश्काल ये था कि चलो लड़ने की इजाज़त है मगर हम ज़ीक़ात के महीने में कैसे लड़ सकते हैं, अपना दिफा कर सकते हैं, क्योंकि ये महीना तो काबिल एहतराम है, इसमें तो जंग बंदी हो जाती है। और बाकायदा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने गज़वात किए हैं कि जब ये महीने शुरू हो जाते तो आप जंग बंद करा देते एहतराम में। अब ये इश्काल था तो इसका जवाब कुरान की इन आयात के अंदर दिया गया, अश्शहरुल हराम बिश्शहरिल हराम, काबिल एहतराम महीने के बदले में काबिल एहतराम महीना है। वल हुरुमातु क़िसास, और मुहतरम चीज़ें भी आपस में बदला हैं। मतलब क्या है? मतलब ये है कि अगर इस महीने में कि जिसका एहतराम मुशरिकीन मक्का भी करते हैं, तुम उम्रे के लिए वहाँ गए और उन्होंने वादा खिलाफी करते हुए तुम पर हमला किया, तो जैसे उनके लिए काबिल एहतराम ऐसे ही तुम्हारे लिए काबिल एहतराम। अगर उन्होंने ही इस महीने का एहतराम नहीं किया तो तुम्हें भी अपने दिफा की इजाज़त है। लेकिन आगे यही फरमाया, फमानी अतदा अलैकुम, जो तुम पर तुम्हारे साथ ज़्यादती करे, फातदु अलैह, उसके साथ ऐसा ही करो, बिमिस्ली मा तदा अलैकुम, जैसा तुम्हारे साथ हो, लेकिन वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरते रहो, ऐसा ना हो कि कोई तुम्हारे खिलाफ जंग में शरीक नहीं है और तुम उसके खिलाफ भी लड़ो, ये सही नहीं। वत्तकु अल्लाह वालमू अन्नल्लाह माल मुत्तकीन, और ये फरमा कर के अल्लाह से डरो, इस जानिब इशारा किया गया कि अगर तुम अल्लाह का लिहाज रखोगे तो तभी अल्लाह की मदद आएगी। क्यों? अल्लाह की मदद उन्हीं के साथ होती है जो उसका ख्याल करते हैं। अब कोई उसके हुक्म ही को ना माने, दुनिया की एक आम मिसाल है, बेटा अगर बाप के हुक्म को ना माने तो बाप के दिल में मोहब्बत ख़त्म हो जाती है, बाप के हुक्म को वो बाप के हुक्म पर वो फरमा बरदारी न करे। ये तो अहकमुल हाकिमीन का मसला है कि अगर तुम अल्लाह का ख्याल नहीं करोगे तो फिर तुम्हारे साथ ये होगा कि तुम्हारे साथ अल्लाह की मदद नहीं होगी, तुम ख्याल करोगे तो तुम्हारा ख्याल किया जाएगा। उसके बाद फरमाया, वानफिकू फी सबीलिल्लाह, कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, वला तुल्कू बिअईदीकुम इला तहलुका, अल्लाह के रास्ते में मुराद है जिहाद में खर्च करो, कि जब ज़रूरत पड़े तो खर्च करना भी फ़र्ज़ है। मालूम यह हुआ यहाँ से कि ज़कात के अलावा भी उम्मत मुस्लिमा पर कुछ चीज़ें माल के सिलसिले में फ़र्ज़ हैं, गरचे वो हमेशा के लिए नहीं हैं, न उनकी मकदार और निसाब मुतय्यन है, बस सिर्फ हाँ जब ज़रूरत आ जाए तो तमाम पर फ़र्ज़ है कि आप खर्च करना पड़ेगा, बिलखसूस जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह में खर्च करना पड़ेगा। वला तुल्कु बिअईदीकुम इला तहलुका, और फरमाया कि अपने आप को हलाकत में न डालो। मतलब इसका ये है, इसके बहुत सारे मतलब मुफस्सिरीन ने बयान फरमाए और तमाम मुराद लिए जा सकते हैं, और सबसे मशहूर वो ये है कि हज़रत अबू अय्यूब अंसारी, जिनके यहाँ अल्लाह के नबी ने सबसे पहले मदीने में क़याम फरमाया था, जो अल्लाह के नबी के मेज़बान थे और अल्लाह के नबी उनके मेहमान थे, वो फरमाते हैं कि यह आयत का टुकड़ा हमारे बारे में है कि जब इस्लाम को गलबा हुआ, मदीना रियासत इस्लामिया का मरकज़ बन गया, तो हमारे बीच में एक चर्चा हुई, वो चर्चा ये थी कि अब क्या ज़रूरत जिहाद की, अब हम कारोबार करें, माल बढ़ाएं। तो जब ये चर्चा हमारे दरमियान हुई कि हमें तो सिर्फ मदीने से मतलब है, बाहर की दुनिया से कोई मतलब नहीं, अपनी खेती करें, खजूर के बागात पर तवज्जो दें, कुरान की आयत आई, वला तुल्कू बिअईदीकुम इला तहलुका,
कि अपने आप को हलाकत में न डालो, मतलब ये कि तुम जिहाद को छोड़ना चाहते हो और जिहाद को छोड़कर सुकून और इत्मीनान के साथ मदीने में बैठना चाहते हो तो ये तुम्हारे लिए हलाकत होगी। और यहीं से मुफस्सिरीन ने बयान फरमाया कि उम्मत मुस्लिमा के लिए तर्क जिहाद हलाकत और बर्बादी का ज़रिया होगा। पूरी दुनिया में ये अल्लाह का कानून है कि कहीं ना कहीं एक वक्त जिहाद उसके राह में चलता रहे, जब उम्मत छोड़ देगी इजमाई तौर पर तो ये फिर हलाकत की निशानियां हैं, बर्बादी की निशानियां हैं। और बाज़ ने ये भी मुराद लिया है कि इससे मुराद ये भी है कि एक अल्लाह का बंदा गुनाह करे और गुनाह के बाद अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाए, नाउम्मीदी करने लगे, तो हज़रत बरा बिन आसिफ़ फरमाते हैं कि ये उसके लिए हलाकत की बात है। क्यों? इसलिए कि उसके दिल में जो चीज़ है जिसका नाम ईमान है, उस ईमान का मतलब ये है कि अल्लाह की रहमत से उम्मीद और उसके अज़ाब से डर, यही ईमान है। इसीलिए फरमाया गया कि ईमान उम्मीद और खौफ के दरमियान की चीज़ का नाम है। उम्मीद अल्लाह की रहमत से, डर उसके अज़ाब से कि गलती हो गई तो सज़ा मिलेगी, और गुनाह होने के बाद ये उम्मीद लगाए रहना कि मालिक माफ़ कर देगा, यही ईमान है। तो फरमाते हैं कि जब गुनाह हो जाए तो उसकी रहमत से मायूस ना हुआ जाए, हाँ डरते ज़रूर रहना चाहिए। और एक जगह यूं फरमाया कि वला तुल्कु बियदीकुम इला तहलुका, इसका एक मतलब ये भी है कि जैसे इससे पहले बयान किया गया कि अल्लाह की राह में खर्च करो लेकिन इतना न करो कि बच्चों और घर वालों के हुकूक ही ज़ाये हो जाएं। अल्लाह ने आपको माल दिया, थोड़ी आपके पास गुंजाइश थी कि आप अल्लाह की राह में खर्च करें, अब आपने इतना कर दिया, न बच्चों के पहनने के लिए ख़रीद सकते हैं, न खिलाने के लिए ख़रीद सकते हैं, न उनके लिए अच्छी छत अच्छे घर का इंतज़ाम है, तो ये भी अपने आप को हलाकत में डालना है। क्यों? इस्लाम तो सिर्फ इतना कहता है कि जितना तुमसे हो सके, जितना तुमसे हो सके उतना करो, बस उससे ज़्यादा नहीं, अगर करोगे कि तो तुम अपने आप को हलाकत में डालोगे। और उसके बाद फरमाया वाहसिनो, जो काम भी करो अच्छे तरीके पर करो। और एहसान दो तरह का होता है, नंबर एक इबादात में, जिसका मतलब मशहूर हदीस है बुनियल इस्लाम वाला खम्स, हदीस जिब्राइल भी जिसको कहा जाता है, कि हज़रत जिब्राइल जब एक इंसानी शक्ल में अल्लाह के नबी के पास आए थे तो अल्लाह के नबी से पूछा था, अल्लाह के नबी बतलाएं मल एहसान, एहसान क्या है? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया अन तअबुदल्लाह, कि तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो जैसे कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, और अगर ये कैफियत पैदा ना हो तो कम अज़ कम इतनी कैफियत तो हो तुम्हारे अंदर कि तुम जब नमाज पढ़ रहे हो या कोई भी इबादत कर रहे हो तो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। ये है एहसान फिल इबादा, कि इबादत में एहसान, यानी किसी भी इबादत को एहसान अच्छे तरीके पर अदा करना, यही इबादत का एहसान है। और दूसरा एहसान होता है मामलात का, आपसी मामलात किसी भी तरह के हों वो भी अच्छे तरीके पर अदा किए जाएं, माली मामलात हों, आपस के ताल्लुकात हों। मतलब क्या है? मतलब ये है कि अगर किसी की कोई अमानत मेरे आपके पास है जो वक्त मुतय्यन है उसको वापस करें, कर्ज लिया है वक्त पर वापस करें, किसी की कोई चीज़ हमारे कब्ज़े में है उसको वापस करें, आपस में अगर आपस में जब बातचीत करें तो अच्छे तरीके पर करें, सामने वाला अगर छोटा है तो उसके एतबार से उसे उन अलकाब से पुकारें, अगर बड़ा है तो उसके अदब का ख्याल करें। ये है आपस के मामलात का एहसान। ऐसा ना हो कि कोई अगर छोटा है, माल में हैसियत में रंग में कम है, मैं या आप या कोई भी ज़्यादा खूबसूरत है, तो सामने वाले से ऐसे बात की जाए कि इसकी कोई इज्जत ही नहीं है, ये एहसान नहीं। इसलिए फरमाया इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, कि जो अल्लाह का बंदा एहसान का मामला करता है अल्लाह ऐसे लोगों से मोहब्बत फरमाते हैं। यहाँ पर आकर ये मज़मून ख़त्म हो गया। अब एक नया
یہاں سے مضمون اور موضوع اور ٹاپک شروع ہوگا، وہ ہے حج اور عمرے کا. انشاءاللہ وہ آئندہ ہفتے ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے. دعا فرمائیں جو باتیں ہمارے سامنے آئی ہیں اللہ تبارک و تعالی ان پر اخلاص نیت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے.